वेट लॉस या वजन कम करने के लिए एक बैलेंस डाइट का होना बेहद ज़रूरी है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि वजन कम करने के लिए या वेट कंट्रोल के लिए कौन सी बैलेंस डाइट लेनी चाहिए और कौन सी ऐसी चीजें हैं जो आपको वजन कम करने के दौरान बिल्कुल नहीं खानी, उनको अवॉइड करना चाहिए। सबसे पहले वेट लॉस के की प्रिंसिपल की बात करेंगे। वेट लॉस के की प्रिंसिपल के अंदर कैलोरी डेफिसिट, बैलेंस न्यूट्रिशन, हाइड्रेशन, कंसिस्टेंसी और प्रोटीन कंट्रोल शामिल है। वजन कम करने के लिए हमें हाई प्रोटीन डाइट का इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि प्रोटीन मसल्स की स्ट्रेंथ को और मसल्स को दोबारा से रिपेयर करती है। एनर्जी हासिल करने के लिए भी प्रोटीन की जरूरत होती है। ये प्रोटीन चिकन ब्रेस्ट, फिश और एग वाइट के अंदर मौजूद होती है। डेयरी प्रोडक्ट फॉर एग्जांपल दूध, दही के अंदर भी प्रोटीन अच्छी क्वांटिटी में मौजूद होती है। प्रोटीन के साथ साथ जिस्म को हेल्दी फैट्स की भी जरूरत होती है। हेल्दी फैट्स की वजह से हमारी बॉडी को एनर्जी मिलती है। इस एनर्जी की वजह से हमारी बॉडी मुख्तलिफ एक्टिविटी, घर के काम काज, रनिंग, एक्सरसाइज परफॉर्म करती है। ये हेल्दी फैट्स हमें मुख्तलिफ वेजिटेबल्स और फ्रूट से हासिल होते हैं, जिनमें एवोकेडो, बादाम, अखरोट, सनफ्लावर सीड्स के अंदर मौजूद होती हैं। इसके अलावा कुछ ऑयल्स भी ऐसे हैं जिससे हम हेल्दी फैट्स हासिल कर सकते हैं, जिनमें ऑलिव ऑयल्स और कोकोनट ऑयल शामिल है। वजन कम करने के लिए हमें कम्प्लेक्स कार्ब्स की भी जरूरत होती है। ये बॉडी के अंदर एनर्जी को सस्टेन करती हैं। ये कम्प्लेक्स कार्ब्स ब्राउन राइस, ब्रोकली, स्पिनच, सनफ्लावर, बेरी, एप्पल, ऑरेंज में मौजूद होती हैं। इन फ्रूट्स और वेजिटेबल्स का रेगुलर इस्तेमाल किया जाता है ताकि कम्प्लेक्स कार्ब्स हासिल की जा सके। फाइबर्स डाइट का इस्तेमाल किया जाता है। फाइबर हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को इम्प्रूव करती हैं। ये फाइबर्स वेजिटेबल्स और फ्रूट में शामिल होते हैं, जिनमें एवोकेडो, बनाना और ऑरेंज शामिल है। वजन कम करने के लिए कुछ फूड्स को अवॉइड किया जाता है, जिनमें शुगर स्नैक फॉर एग्जांपल कुकीज, कैंडीज और सॉफ्ट ड्रिंक शामिल हैं। फ्रोजन मीट और जंक फूड को अवॉइड किया जाता है। सिगरेट स्मोकिंग और अल्कोहल को दूर किया जाता है। ये तमाम चीजें बॉडी के अंदर फ्री रेडिकल्स को बढ़ा देती हैं, जिसकी वजह से इम्यून सिस्टम वीक होने की वजह से हमारी बॉडी मुख्तलिफ बीमारियों की जद में आ जाता है। लेमन जूस का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अंदर ऐसे विटामिन्स और न्यूट्रिएंट्स मौजूद होते हैं जो फैट्स को एनर्जी में कन्वर्ट कर देते हैं। इसके अलावा ग्रीन टी का इस्तेमाल किया जाता है। रेगुलर एक्सरसाइज परफॉर्म करें ताकि फैट को एनर्जी में कंज्यूम किया जा सके। नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आपको ऐसी एक्सरसाइज के बारे में बताऊंगा जिनके रेगुलर इस्तेमाल से आप अपने वजन को काफी हद तक कम कर सकती हैं। ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए हमारे इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं।